नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आपको मैं एक बात बताना चाहूँगा कि मेरे अभी तक Realme Buds Q के प्रॉब्लम्स के बारे में 2 वीडियो आ रखी है। अगर आपने देखी नहीं तो मैं यहाँ पे आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, या आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और या फिर आप अगर इतना भी सर्च करते हैं Realme Buds Q प्रॉब्लम तो भी मेरे जो 2 वीडियो आपको यूट्यूब के सर्चिंग में आपको मिल जाएंगे। लेकिन मेरी एक शिकायत है, आपकी शिकायत है, मैं आपको बताता हूँ। आपकी जितनी शिकायतें 5-6 शिकायतें मेरे को, मतलब वो जो 2 वीडियो उनके छोड़ने के बाद जो 5 और शिकायतें मेरे पास आ रही है इसके बारे में, उसको किस तरह सॉल्व करना है वही मैं आपको बताऊँगा। लेकिन मेरी एक शिकायत आप सुन लीजिए। देखिए, आप लोग मेरे वीडियोस को देख तो रहे हैं, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व भी हो रही है, आप मुझे कमेंट में बता भी रहे हो कि थैंक यू भैया, आपने जो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी, मेरा बड्स क्यू जो अभी ठीक हो गया, अच्छे से काम कर रहा है। लेकिन आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, क्योंकि 40 हज़ार व्यूज़ आ रहे हैं, लेकिन आप उसमें सब्सक्राइब नहीं करो। मेरे चैनल के सब्सक्राइब देखेंगे तो 6000 कुछ सब्सक्राइबर्स यानी 7000 के आसपास अभी हुए हैं। लेकिन अगर 40,000 लोग देख रहे हैं, उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है यार, लाइक भी किया करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करो, ताकि मुझे जो आपके लिए वीडियो बनाने का और प्रोत्साहन मिले, आगे मैं वीडियो आपके लिए लेके आता रहूँ। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। आपकी प्रॉब्लम बताता हूँ क्या है और उसको किस तरह से सॉल्व करना है। देखिए, अभी तक जो हमने प्रॉब्लम देखी, जो मेरे पिछले 2 वीडियो थे उसके अंदर मैंने अभी आसानी से बताया है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दे रखा हूँ कि किस तरह से करना है। लेकिन आज मैं कुछ और फिर से जो कमेंट्स थी आपकी, उस पर मैं कुछ लेके आया हूँ इस वीडियो में, आपको क्या ठीक करना पड़ेगा और आपको वो कहाँ सेटिंग मिली। कुछ लोगों को प्रॉब्लम है कि हमारा एक साइड का बहुत कम साउंड दे रहा है, मतलब कि एक बड्स अच्छा बज रहा है लेकिन एक जो है कम बज रहा है। और कुछ लोगों की कुछ ये दिक्कत है कि दोनों भी साउंड जो है कम आ रहे हैं, यानी कि दोनों भी बड्स जो है, चाहे आप फुल साउंड कर लो चाहे कुछ भी कर लो, स्टेरियो मोनो, लेकिन साउंड जो है उसका बहुत कम आ रहा है। और कुछ लोगों की दिक्कत ये है कि चार्ज करने के बाद भी जो है नाम शो नहीं कर रहा है ब्लूटूथ का आपके डिवाइस में। और आज का सबसे महत्वपूर्ण जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि एक कमेंट्स मुझे आई थी, उन्होंने कहा था कि मुझे कॉल का ऑडियो जो सुनाई नहीं दे रहा है मेरे बड्स में, वैसे मीडिया का साउंड आ रहा है। और कुछ लोगों को ये दिक्कत आ रही है कि कॉल का उन्हें ऑडियो तो आ रहा है, कॉल का जब हम किसी को करते हैं कॉल, वो ऑडियो तो आ रही है, लेकिन मीडिया का साउंड जो है उन्हें आ नहीं रहा, मतलब गाने वाने अगर हम बजाते हैं वो उसमें हमें सुनाई नहीं दे रहा है। तो इन सारे सवालों के जवाब मैं आज इस वीडियो में दे रहा हूँ, तो आपको ये वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो चलिए वीडियो को अभी शुरू करते हैं। देखिए, दो जो आपकी जो प्रॉब्लम्स है, मैंने पहले बताया कि एक साइड का जो कम साउंड आ रहा है या फिर दोनों में भी कम साउंड आ रहा है, तो इसका सोल्यूशन खाली एक ही है। या तो आपने मोबाइल को हाल ही में अपडेट किया होगा, या फिर और कुछ दिक्कत टेक्निकल हो सकती है। अगर ये गिरा होगा कहीं आपके हाथ से तो वो और बात है। लेकिन मुझे जो दिक्कत आई थी, मतलब मेरा भी स्लो कर रहा था, एक कान का जो है स्लो आ रहा था, दूसरा वाला सही से काम कर रहा था। तो इसको मैंने कुछ भी नहीं किया, मेरा मोबाइल जो था मैंने हाल ही में अपडेट किया था, उस वजह से मुझे दिक्कत आ रही थी, क्योंकि मैंने ये दूसरे मोबाइल से कनेक्ट करने के बाद उसमें सही से काम कर रहा था। तो मेरे मोबाइल में ऐसा हो रहा था, इसलिए मैंने मेरे मोबाइल का पूरा बैकअप लिया, उसके बाद मोबाइल को रीसेट मारा और फिर जाके मैंने कनेक्ट किया। तब से मुझे जो कम साउंड वाली जो प्रॉब्लम्स थी वो मुझे अभी तक आई नहीं है। और थर्ड जो है आपका जो प्रॉब्लम है कि चार्ज करने पर भी जो है इसका नाम आपके ब्लूटूथ में शो नहीं कर रहा। तो इसका सिंपल सा एक ही दिक्कत है, मैं बताता हूँ कि मुझे हमेशा यही आता है, इसी को ठीक करने से जो काम करता है। ये जो बड्स के जो पॉइंट्स होते हैं जहाँ से चार्ज करते हैं, ये वाले पॉइंट जो होते हैं, इनको आपको ठीक से साफ करना है, क्योंकि अगर इसके अंदर थोड़ा सा भी अगर मिट्टी इसके अंदर अगर गिरा है, कुछ भी थोड़ा सा भी, तो ये ठीक से अंदर तक जाएगा नहीं और प्रेस नहीं होगा, अगर ये चार्ज नहीं हो पाएगा। इसीलिए जो कभी कभी आपका एक काम करता है, कभी दूसरा काम नहीं करता और कनेक्ट नहीं हो पाता। तो ये खाली एक चार्जिंग का मतलब एक केस का जो प्रॉब्लम है, इसको साफ करके आपको अच्छे कपड़े से इसको आपको बड्स को चार्ज करना पड़ेगा। उसके बाद में जो आपका नाम जो शो नहीं कर रहा है ब्लूटूथ का, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अभी आपको सबसे महत्वपूर्ण चौथा और पांचवा जो पॉइंट है, ये आपको ज़्यादा दिक्कत दे रहा होगा या कई लोगों को ही दे रहा होगा। जैसे कि अगर आपका ऑडियो जो है, मतलब कि अगर किसी को कॉल करते हो तो वो आपको साउंड सुनाई नहीं देता है, या फिर अगर आपका कॉल सुनाई देता है या कॉल कनेक्ट होता है लेकिन मीडिया का साउंड नहीं सुनाई दे रहा था। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सिंपल सा बताता हूँ। देखिए, आपको आपके ब्लूटूथ में जाना है, बगल में आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिख रही होगी। देखिए, आप Realme Buds Q नाम जो आपको दिख रहा है, तो इसको साइड में आई बटन जो दिख रहा है, आपको इसको करना पड़ेगा क्लिक। उसको क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे यूज़ फॉर, यहाँ पे दे रखा है यूज़ फॉर, मतलब किस चीज़ के लिए आप इसको यूज़ करना चाहते हैं। अगर आपने फ़ोन ऑडियो कर रखा है तो आपका अगर कॉल आता है या आपने किसी को कॉल किया है, तब बड्स को यूज़ में लिया जाएगा। और मीडिया ऑडियो ये तब काम आता है जब आपको गाने वाने बजाना है या वीडियोस देखने, म्यूजिक यूज़ करना है, तब मीडिया ऑडियो को आप इसको यूज़ में ला सकते हैं। अगर आपका फ़ोन ऑडियो या मीडिया ऑडियो दोनों अगर ऑफ है, तो ये कनेक्ट होने पर भी ये काम नहीं करेगा, ना ही मीडिया साउंड आएगा, ना ही फ़ोन कॉल। तो आपको इसको पहले एक बार चेक करना है ब्लूटूथ में जाने के बाद कि आपके मीडिया ऑडियो और फ़ोन ऑडियो जो दोनों को भी क्लिक कर रखा हो, ताकि आपको आगे कोई दिक्कत ना जाए। अगर ये वीडियो आपको समझ में आ जाए तो आप इस वीडियो को लाइक तो करना ही करना, लेकिन इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती तो मुझे कमेंट में आप जरूर बताना कि मेरा जो प्रॉब्लम था कि वन साइड काम नहीं कर रहा था, या फ़ोन कॉल आपको अटेंड करने के बाद भी उसमें साउंड नहीं आ रहा था, तो आप मुझे कमेंट में बताइए कि आपकी कौन सी प्रॉब्लम थी जो इस वीडियो की वजह से सॉल्व हुई है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।